हेलो एवरीवन गाइस, मैं आपका अपना हरप्रीत। गाइस, जैसे आप ये देख रहे हैं, ये जो टैबलेट हम क्रश कर रहे हैं, इनके सैशे बना रहे हैं। बच्चों की डिवॉर्मिंग का टाइम हो गया है। अकॉर्डिंग टू वेट हम बच्चों को टैबलेट क्रश करके उनके फूड के अंदर मिलाकर देते हैं। टैबलेट का नाम है प्राज़िक्वेंटल। इजी पेट के नाम से ये टैबलेट आती है। आप 2 to 3 आफ्टर मंथ्स के बाद इन बच्चों को डिवॉर्मिंग के लिए टैबलेट दे सकते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट हैं गाइज इनके लिए। आगे की वीडियो में आप देख रहे होंगे कैसे इन खाने के बॉल्स के अंदर हम अकॉर्डिंग टू वेट बच्चों को टैबलेट दे रहे हैं। तो प्लीज़ आप भी इस टैबलेट को यूज़ करें और रिजल्ट बताएं। थैंक यू सो मच गाइज। आप लोगों का सपोर्ट हमारे लिए बहुत महत्व रखता है। ऐसी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच गाइज।